आपको ये ड्राइंग पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलें। और साथ ही में सब्सक्राइब भी कर दीजिए और उसके पास रहे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।